हे गाइस, वेलकम टू कॉम्पिटिटिव पाठशाला। तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो फ्रेंड्स, अगर आप CHSL और CGL की टाइपिंग टेस्ट में अपीयर होने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो के बाद आपके मन में कोई भी टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग डाउट नहीं बचेगा। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग सीरीज़ लेकर आए हैं मॉडल पैसेज का, जो कि जैसा आपको दिया जाता है टाइपिंग टेस्ट के लिए, ताकि एक आपको आइडिया हो जाए कि किस प्रकार का पैसेज वगैरह दिया जाता है और कैसे टाइप वगैरह करना है, ठीक है, और कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं आराम से। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर आप टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई किए हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि कोई पॉइंट मिस ना कर दें आप। और सबसे पहले आपको एक पैसेज दिख रहा होगा, ये पैसेज नंबर 8 है। इसके अलावा भी 7 पैसेज है जो कि हम लोगों ने बना रखे हैं, और टारगेट है कि कम से कम 15 से 20 ऐसे पैसेज आपको, मॉडल पैसेज आपको प्रोवाइड करवा दिए जाए 2 से 3 दिन में। और इसका PDF आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल को और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए वीडियो, ठीक है। और हो सकता है कि इस सीरीज़ में अगर आप दूसरा तीसरा वीडियो देख रहे हैं तो लगे कुछ आपको बातें रिपीटेड हैं। तो जनरली जो बेसिक बातें जो आपको ध्यान में रखना है टाइपिंग करते वक्त, वही सब बातें रिपीट कर दी गई हैं, ताकि आप कोई भी सीरीज़ देख, इस सीरीज़ की कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो आपको कोई भी कन्फ्यूज़न ना आ रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर पैसेज दिया हुआ है, तो सेम ऐसे ही फॉर्मेट में आपको दिया जाता है। और 10 मिनट का टाइम दिया जाता है CHSL में, और उसमें आपका स्पीड होना चाहिए 35 वर्ड पर मिनट, ठीक है। 35 वर्ड पर मिनट 10 मिनट का टाइम दिया जाता है। और 10 मिनट में आपका की डिप्रेशन होना चाहिए 1750, ये आपको ध्यान में रखना है। और इससे एक भी कम हुआ, अगर 1749 भी हो रहा है तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। हालांकि आपको 1750 से ज़्यादा करना है, हो सकता है उसमें थोड़ी सी गलती हो तो उसमें आपको छूट भी दी जाती है कि 7% आप गलती कर सकते हैं जनरल के हैं तो, और 10% आप कर सकते हैं गलती जब आप अन्य कैटेगरी से हैं, SC ST OBC EWS तो हैं तो, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो देखिए, सेम फॉर्मेट का ऐसे ही पैसेज आपको बनाया जाता है। और उसका जो ऑफिशियल वेबसाइट होता है SSC का NIC, तो वहाँ पे ये सॉफ्टवेयर पे, माफ़ कीजिएगा वेबसाइट बोल दिया मैंने, NIC का जो ऑफिशियल सॉफ्टवेयर होता है उस पर आपको ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर सिंगल टैब यूज़ड है, आपको सिंगल टैब यूज़ करके लिखना चालू कर देना है। उसका लिखते लिखते अगर यहाँ पे एंड आ रहा है, जो यहाँ पे दिख रहा है आपको इंटर है, लेकिन इंटर आपको नहीं दबाना है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर अगर आप ऐसे लिख रहे हैं तो अगर वो रो ख़त्म हो रहा है तो उसके बाद सीधे ही नीचे आप आ जाइएगा। आपको इंटर कहाँ प्रेस करना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जहाँ पर, यहाँ पर भी आपको इंटर प्रेस नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ सिंगल टैब यूज़ करना है अगर आपका रो चेंज हो रहा है। और अगर पैराग्राफ चेंज है तब आपको इंटर यूज़ करना है। उसके बाद आप जो टैब वगैरह यूज़ है, सिंगल टैब या डबल टैब, वो आपको यूज़ करना है। और जनरली उतना टफ होता नहीं है इसका टाइपिंग, जैसे कि आपको पता है कैसे टफ नहीं होता, मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि स्पेशल कीज़ वगैरह इसमें नहीं दी जाती है। इसमें आपको अल्फ़ाबेट दिखेंगे या फिर नंबर दिखेंगे या फिर फुल स्टॉप, कॉमा, सेमी कॉलम, यही सब दिखेगा। इसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं दिखता है। सेमी कॉलम वगैरह भी आपको 1-2 दिखेंगे, ठीक है। और जनरली जो डेली लाइफ में यूज़ होता है वर्ड्स वगैरह वही दिए जाते हैं। 2-4 ऐसे वर्ड होंगे जो आपको थोड़ा बड़े लगेंगे या फिर आपने नहीं पढ़ा, ऐसा हो सकता है। तो ज़्यादा टफ होता नहीं है। बस आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको जब घर पे प्रैक्टिस करना है या फिर कहीं पे भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो जहाँ पे आपको 10 मिनट का टाइम दिया जा रहा है वो आपको घर पे 8 से 9 मिनट में कंप्लीट करना है, उतना की डिप्रेशन, ठीक है। जैसे मान लीजिए CGL के लिए भी आप ये अटेम्प्ट कर सकते हैं। CGL में टाइपिंग टेस्ट के लिए 15 मिनट दिया जाता है और उसमें 27 वर्ड पर मिनट मांगा जाता है, ठीक है, रिक्वायरमेंट होता है। तो यही सारी डिटेल्स थी। और इसके अलावा भी अगर आपने इस सीरीज़ की वीडियो नहीं देखी तो जाके देखिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड सब्सक्राइब।